पकौड़े तो आप लोग बहुत तरह के खाए होंगे, पर एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत पसंद आएंगे आपको। सबसे पहले चना दाल को भिगो लेंगे, अदरक लहसुन डाल कर उसका हम पेस्ट बना लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं प्याज को मैंने कट कर लिया, इसमें हरी मिर्च भी कट करके डाल देंगे। और यहाँ पे इसमें ऐड कर देंगे दाल का पेस्ट, इसमें सादा नमक काला नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ में हल्दी पाउडर डालेंगे। और इसमें डाल देंगे एक मुट्ठी बारीक कटे हुए बथुआ के साग। हाँ, मैंने इसमें सब्जी मसाला भी डाले थे, तो भी आप डाल दीजिएगा। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तरह से इसके टिक्की बना लेंगे। और इसको हम गर्मा गर्म तेल में डाल करके अच्छे से फ्राई कर लेंगे सुनहरा कलर आने तक। बहुत मज़ेदार लगते हैं, सब चाय के साथ बना सकते हैं, लंच में बना सकते हैं। तो बनाइए, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। थैंक यू, टेक केयर।